तो गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आप लोगों को स्वागत है मेरा एक और ब्लॉग के साथ। अभी हम लोग जा रहा है रिल्लू आस लेने। रिल्लू आस मतलब हम लोग का लोकल लैंग्वेज में रिल्लू आस कहता है। आप लोग कभी देखा नहीं होगा, आप लोगों को भी दिखाएगा। वो जो होता है मेडिसिन, जैसे खांसी वासी होता है ना, खांसी ठीक करने के लिए कफ शराब का लेके, जैसे कि लोकल मेडिसिन ना ऐसे होता है। वो एक गच्ची में मिलता है, गुट्टी होता है उसका, आप लोगों को दिखाएगा। और वो जो गुट्टी देखने में रेड रेड होता है, तो खाने में थोड़ा तीता मीठा होता है वाला है। तो मामी लोग का साथ जाएगा अभी हम लोग, मामी और ये उतुब का साथ जाएगा। मामी का दोस्त उतुब सो का तो कल है उतुब। ज़्यादा दूर नहीं, ये सामने पे है, ये सामने में आप लोगों को दिखाएंगे गच्ची को। यहाँ पे गच्ची तुस ना तुस năm đồ cửa được cửa được ta thành ओल तो था ये cha làm mà जमाना में मेडिसिन ऐसा नहीं होता था ना, जैसे कि दवाई अवेलेबल नहीं था, मेडिकल ये सब। तो उस समय ये सब लोकल से मेडिसिन बनाता था, लोकल मेडिसिन। मम्मी बोल रही है कि वो उधर एक जगह में और है, थोड़ा ज़्यादा मिलता है उसमें, गच्ची बड़ा बड़ा है बोला। इसके लिए उधर जाके देखिएगा। मम्मी जा रहा है आगे आगे। और यहाँ पे देखो बहुत स्लिपरी है ये जो ना, पूरा ड्राई पत्ता लोग गिर के। सी चल रहा है इसी तरह। और इसका गच्ची ऐसा होता है और पट्टा ऐसा। इसमें गुट्टी नहीं निकला है, इसके लिए थोड़ा आगे और जाएगा। और यहाँ पे एक चीज़ है आप लोगों को दिखाऊंगी। यहाँ पे इसको भी खाया जाता है, ये इसको कोरा बोलते हैं, करा। इसका जो गुट्टी होता है ना उसको खाता है। इसमें अंदर में वाइट होके जैसे कि बादाम जैसा टेस्ट होता है इसका। अंदर में जो ये वाला होता है ना, काटा को हटा के जमी जो एक गुट्टी होता है उसको खाता है। मम्मी को मिला है, बहुत ज़्यादा मिला। ये गच्ची बहुत बड़ा है। मम्मी इसको कैसे बना के खाता है? इसको चटनी बना के। मम्मी बोल रही है कि इसको चटनी बना के खाता है। ये लोकल दवाई लोकल दवाई माँ भाई तो लेके जाएगा। इसके बाद चटनी बना के खाएगा। तो देखो यहाँ पे देखो, ये ऐसा होता है गुट्टी जो ऐसा होता है, रेड रेड होगा, हल्का सा तीखा होगा, हल्का मीठा होता है। ये बुरी लोग ले रहे मम्मी दादी माँ ने हमें, जब मेरा दादी माँ जिंदा था ना, तो उसने चटनी बना के खिलाया था, बचपन में खाया था। इसके लिए इसका टेस्ट इतना बहुत समय हो गया नहीं खा के, भूल गया था। आज फिर से खा के देखेंगे। हमको nama aja kamal रचो ई जीरो आदमी बक्स को बरे। आज हम लोग जीरो भी जाएगा। इसके लिए जीरो का आदमी को भी पता नहीं हो उसको कैसे खाता है हल्के। इसके लिए उधर भी जहाँ पे जा रहा है उधर घर में लेके दिखाएगा इसको खाता है हल्के। ये बहुत अच्छा चीज़ है। चिड़िया बहुत खाता है ना। मम्मी बोल रही है कि इसको चिड़िया बहुत खाता है। चिड़िया तो आएगा ना मम्मी इसको खाने के लिए। बड़ा हाँ, ये चिड़िया बहुत खाता है बोला ये गुट्टी को। रिली आस है ना, रिली आस रिली आस बोल रहा है। आस मतलब गुट्टी को बोलता है। इसका नाम है रिली। हो जाएगा वो। हो जाएगा। हम लोग अभी इसको लेके जाएगा। वाह उतुब सो का तो
वाह इंतरम पापाई इधर पापा हम जो चेप दिया गलती से देखो इसका पत्ता को हटा रहा है इसलिए chắc được đi tay तीता है बोल रहा मम्मी जो तीता मीठा होता है मम्मी मीठा थोड़ा थोड़ा ज़्यादा बात तीस को घुमा दो तो इस दोता पाई यहाँ पे बहुत ज़्यादा है गच्ची जो ना इसका जो चिड़िया मारने जाने से ऐसे वाला बुक के लेके आता था। मम्मी बता रहे कि एक अंकल था जो एक बुरा वाला तो जो जब जंगल ऐसे जाता था ना चिड़िया ये सब मारने के लिए ऐसे ऐसे लेके जाता था बोला है चिड़िया मारने के लिए काशी को भी ती करता है और जैसे कि किपो हार में दो माँ हार में यो रुकाई दे जैसे कि पेट ऐसे जब चलता है ना आप लोगों का तो जैसे कि उसको रुकाता है बोला है ये खाने से पेट चलने के लिए नहीं देगा पेट चलने नहीं देगा रुका लेगा पट्टा हटा दिया अभी इसको ले जाने के लिए कुछ एक पट्टा चाहिए बोला है इसको ये करने के लिए ये आसपास में ढूंढना पड़ेगा हम लोग बाटी लेके नहीं आए इसके लिए ये सामने में ढूंढनी जाएगा ये मेरा चाचा का बागान है ज़माना में मेरा दादी जो ये कहीं में बागान करता था उसमें बहुत ज़्यादा बनाना गच्ची ऐसा ना बहुत ज़्यादा होता तो और तुल्लू पत्ता ही ले जाना पड़ेगा ये है तुल्लू पत्ता और भी है बहुत सारा गच्ची पे नहीं ले जाएगा सबको नहीं खा सकेगा थोड़ा थोड़ा करके चटनी बना के खाने के लिए थोड़ा थोड़ा ही ले जाना पड़ेगा बांधने से हो जाएगा इसे बांध के ले जाएगा अभी हम लोग पट्टा में बांध लिया है तो खत्म तो इतना मिला हम लोग अभी हम लोग वापस जा रहे हैं लकड़ी को ले जाके जाओ ना थोड़ा सा को मुझे काम पकड़ लेगा 2-3 तो लकड़ी है इसको ले जा बोल रहा मैंने तो लकड़ी मिला है बोगी मिक्सी बहन जो एक चीज़ देख के वो अदरक के बता रहे वो जो जंगल का कुछ अदरक जैसे दिखता है लेकिन नहीं खाता है उसको गच्ची जो ना इस तरह से दिखता है ना ये अदरक नहीं है नहीं खाता है ना उसको चलो अदरक के बता रहा है ये अदरक नहीं हो सकता है या मैं लेके आओ सामने लेके आओ बहन नहीं ये अदरक नहीं है ना जंगल का है ना चलो जाएगा फूल गच्ची है बोले मम्मी इसलिए पे आओ अभी जाओ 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 अरे जाओ ना ऐसे तोड़ती इसको अभी धुलाएगा ड्राई बम्बू शूट ना हो जाएगा नमक इतना हो जाएगा कच्चा मिर्च चाहिए होगा थोड़ा सा
अभी हम लोग खाएगा। मम्मी चटनी खा के देखिएगा। अच्छा तीता तीता है, बहुत तीता है लेकिन वो नहीं है, अच्छा से नहीं पकाना। पकेगा। वो तो तीता चटनी दकिन दोंगरे केंदो। दकिन रहे। अच्छा बना बोल रहा चटनी। मम्मी चटनी अच्छे। और अभी हम लोग जीरो निकालने के लिए कर रहा है। इस जीरो निकालने से पहले थोड़ा ऑरेंज ले जाएगा, रगा का ऑरेंज। भाई को बोला है थोड़ा तोड़ने के लिए, आप लोगों को दिखाएगा। हाँ है यहाँ का ऑरेंज थोड़ा कटम ही हो गया, लेकिन यहाँ पे थोड़ा मीठा है ना, इसके लिए बच्चा लोग जल्दी जल्दी खा के ख़त्म कर देता है यहाँ का ऑरेंज को। भाई तोड़ रहा है। चटनी खा के देखा था तीता वाला, कैसे? ठीक है ना, खा रहा है अभी। इसको और इसको जीरो ले जाएगा। हम लोग आज हापुली जा रहा है, जीरो हापुली इसको ले जाएगा।